हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को शिव शक्ति यूट्यूब चैनल पे। आज मैं छोटे बच्चे का वो नमूनिया हो जाता है, सर्दी जुकाम हो जाता है, हाँफने लगते हैं। आज उसके घरेलू उपचार बता रही हूँ, जिससे आप घर में इलाज तुरंत कर सकते हैं। तो उसमें आप एकदम नरम नरम कच्ची तुलसी का ऊपर का भाग जिसमें मोजर है, नरम नरम पत्ती है, तो 4 भाग एकदम कच्ची आप उसको तोड़ लीजिए। आपको उसमें 15 से 20 रहेगा। उसमें 20 पंखुड़ियाँ रहेगी। उसमें मतलब कि मोजर उसमें 5-5 6-6 पत्ते हो, जिसमें 2-2 3-3 इंची का एकदम कच्ची कच्ची। तो उसमें आधे मुट्ठी, जिसमें वो आप मुट्ठी में भर सकते हैं, छोटे बच्चे का 1 मुट्ठी हो इतना वो हो। और उसमें 1 चम्मच अजवाइन डालिए और उसमें थोड़ा से जायफल लीजिए और उसमें आपको 2 से 3 लौंग लीजिए। 2 ही लीजिएगा, ये 2 ही 1 लीजिएगा। उसमें 100 ग्राम सरसों का तेल, आप उसको धीमे आंच में पकाइए। जब एकदम बिल्कुल काला हो जाए तो उसको ठंडा कीजिए, उसको छान करके और एक शीशी में रख लीजिए। शीशी में रख के आप उसको ड्राप से या चम्मच से 5-5 बूंद आप 3 टाइम 4 टाइम उसको पिला सकती हैं। भले वो 1 महीना के बच्चे हों, 1 महीने के बच्चे हैं या आपको 6 महीना के हो, तो 1 महीने के बच्चे को आप 5-5 बूंद आप 3 से 4 टाइम दे सकती हैं। और बड़े बच्चे हैं जैसे कि 4 महीने से लेके 5 महीने तक, तो उनको आधे चम्मच आप उनको छोटा चम्मच आधे चम्मच 3 से 4 टाइम आप पिला सकते हैं। तो वो नमूनिया वो नहीं होगा और सर्दी जुकाम वो ठीक हो जाएगा। जिसमें और जो माताएं जो ठंडी ठंडी चीज़ें खाती हैं और बच्चे के जैसे लौकी की सब्ज़ी हो गई, दही हो गया या टमाटर, खीरा, ककड़ी ठंडी चीज़ खा लेती हैं, बच्चे की सर्दी जुकाम हो जाता है। घर में वो बड़े बुजुर्ग बोलने लगते हैं कि ठंडा चीज़ खा लिया तो बच्चे को सर्दी हो गया, ये हो गया। तो आप बिल्कुल खा सकते हैं। तो आप खीरा खाइए, ककड़ी खाइए। तो आप उसको क्या कीजिए, बच्चे का जो नाभि है, पेट, वो आप सूंघ लीजिए, हाथ पाँव सूंघ लीजिए नाकों से, और मुख भी सूंघ लीजिए नाकों से, और उसको और मुख चूम लीजिए। चूमने के बाद बोल देना बच्चे से कि मैं ये चीज़ खाया हूँ, जो नुकसान वाला चीज़ खा ली हूँ, आप पचा लेना। और आपको ये जो बनाए हैं जो सरसों तेल में तुलसी पत्ता, वो आप उनको आप पिला दीजिए। अगर खाई हैं तो आप पिला दीजिए। और अगर आप ठंडे चीज़ खा लिए हैं तो उसको आप थोड़ा से सूंघ लीजिए। सूंघने के बाद उसको आप थोड़ा से अजवाइन खा लीजिए, तो वो बच्चे को नुकसान नहीं करेगा। आप खा सकती हैं। खाने के बाद थोड़ा से आप अजवाइन खा लीजिए। आपको थोड़ा अजवाइन और काला नमक, तो ये कोई चीज़ आप खाएंगे तो बच्चे का नुकसान नहीं करेगा, आपको डांटी भी नहीं मिलेगी, बच्चे आपके एकदम स्वस्थ रहेंगे। जय माता जी। हर हर महादेव। तो हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहिए और मेरा
वीडियो देखते रहिए और सब्सक्राइब लाइक करते रहिए। जय माता जी।